दोस्तों यह लड़का YouTube पर एक वीडियो देख रहा होता है जिसमें दिखाया जाता है एक गैजेट चम्मच की मदद से ऑयली दूध में से दूध को तेल से अलग निकाल दिया जाता है। अभी इस YouTube वीडियो पर इस लड़के को बिल्कुल यकीन नहीं होता है और इसकी जांच करने के लिए तुरंत इस चम्मच को फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करके मंगा लेता है और इसको चेक करने लगता है। चेक करने के बाद एक कटोरी को लेता है और उसमें बहुत सारा दूध डाल देता है और एक ऑयल की बोतल को लेकर उसमें से थोड़ा सा ऑयल डाल देता है। उसके बाद एक पैकेट लाल मिर्च की लेता है और इसे भी कटोरी में डाल देता है। उसके बाद एक छोटी चम्मच को लेकर तीनों को अच्छे से मिला लेता है और जल्दी से चम्मच को लेकर ऑयल से दूध अलग करने के लिए तैयार हो जाता है। तो क्या सच में दोस्तों ये चम्मच भी इस ऑयल में से दूध को अलग निकाल पाएगी या नहीं? लेकिन उसे देखने से पहले आप लोग दूध और शराब में से किसे पीना पसंद करोगे? मेरी तरह दूध पीने वाले लोग ही इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। यह तो कमाल हो गया दोस्तों, वास्तव में इस चम्मच से दूध अलग हो गया। ये तो कमाल की गैजेट चम्मच है यार।